जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। तो दोस्तों, एक्स सर्विस मैन के लिए वैकेंसीज निकली हुई है। अभी ये वैकेंसीज कहाँ पे निकली है, कौन से डिपार्टमेंट में रहेगी, तो ये सारी बातें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो में अंत तक बने रहे। तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं इंटरव्यू संबंधी सूचना। तो हिमाचल प्रदेश पूर्व सैनिक रोजगार हमीरपुर हिमाचल प्रदेश के सभी जिलों के पूर्व सैनिकों, विकलांग पूर्व सैनिकों और युद्ध में शहीद हुए सैनिकों की विधवाओं और उनके आश्रितों को यानी कि सूचित किया जाता है कि पूर्व सैनिक रोजगार कक्ष हमीरपुर द्वारा JOAIT पदों के लिए दिनांक 18 जुलाई 2025 को और कल्याण संयोजक वेलफेयर ऑर्गेनाइजर व स्नातक यानी कि BA लेवल क्लर्क के लिए दिनांक 30 जुलाई 2025 को जो इंटरव्यू हुए थे, उन सभी उम्मीदवारों की टाइपिंग टेस्ट के लिए डेट 4 सितंबर 2025 जो है निर्धारित की गई है। तो दी गई डेट को JOAIT BA लेवल क्लर्क और वेलफेयर ऑर्गेनाइजर का टाइपिंग टेस्ट के लिए कंप्यूटर लैबोरेटरी गवर्नमेंट पॉलिटेक्निकल कॉलेज बारू जिला हमीरपुर में अपनी उपस्थिति दर्ज करें। सभी उम्मीदवारों का उपस्थित होने का समय प्रातः 9 बजे दिनांक 4 सितंबर 2025 को निर्धारित किया गया है। जो उम्मीदवार इंटरव्यू में उपस्थित हुए थे, केवल वही उम्मीदवार ही टाइपिंग टेस्ट के लिए उपयुक्त दी गई तिथि को कंप्यूटर लैबोरेटरी गवर्नमेंट पॉलिटेक्निकल कॉलेज हमीरपुर में यानी कि अपनी उपस्थिति दर्ज करवाएं। जो उम्मीदवार हिंदी में परीक्षा देना चाहते हैं, उन उम्मीदवारों को सूचित किया जाता है। टाइपिंग टेस्ट के लिए कृति देव फॉन्ट का ही प्रयोग किया जाएगा। इससे संबंधित अगर कुछ बदलाव होगा तो उनकी जानकारी वेबसाइट के ऊपर जो है दे दी जाएगी। तो यहाँ पे मोबाइल नंबर, कॉन्टैक्ट नंबर यानी कि लैंडलाइन नंबर जो है दिया गया है। तो इससे रिलेटेड अगर कोई भी डाउट हो तो आप दिए गए नंबर के ऊपर कंफर्म कर सकते हैं। तो ये थी दोस्तों जानकारी, यानी कि एक्स सर्विसमैन के लिए टाइपिंग टेस्ट जो है निकला है, जिसकी डेट दी गई है। तो अधिक जानकारी के लिए आप ऑफिशियली वेबसाइट या हमीरपुर सेल में जो है कंफर्म कर सकते हैं। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।